विजय तो अभी तक नहीं आया, पर उसने तो कहा था। विजय तुम कल स्कूल आ रहे हो ना? हाँ आऊंगा ना। पहले पता होता तो मैं भी आज स्कूल ही नहीं आती। मैगविन सर हाँ आ जाओ। अच्छा तुम आज स्कूल आ गए, वरना तुम्हारे बिना तो 5 घंटे तक बोर होना पड़ता। चलो बुक्स निकालो। मुझे तो बहुत भूख लग रही है। पर अभी तो लंच भी नहीं हुआ है। लेकिन सिमरन ये लो बिस्किट। हाँ मेरे फेवरेट बिस्किट। सर का ध्यान नहीं है। खा लेती हूँ। मुझे पता था तुम सब कुछ खा रहे हो, लंच तक रुक नहीं सकते थे। रिजल्ट आ चुके हैं सिमरन, तुम्हें सिर्फ पासिंग मार्क्स आए 33। क्या? नहीं अरे तुम हंस क्या रहे हो, तुम तो फेल हो गए हो। क्या मुझ पे हंस रहा था? जो ना नाचा वो गधा। तुम तो नाच नहीं रही हो, मतलब तुम गधी हो। नहीं नहीं मैं खड़ी नहीं हूँ, ये देखो घंटा। सिमरन स्कूल में डांस करने आती है, पढ़ाई करने गधी बहन सर वो अरे सिमरन सिमरन क्या हो गया तुम्हें? उसको घर लेके जाओ, रुको मैं गाड़ी लेकर आता हूँ। सर गए क्या? हैं? उधर देखो सर टेस्ट लेने वाले थे, इसलिए मैंने नाटक किया था।